الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام أبي عيسى محمد بن عيسى الترمذي رحمه الله تعالى أنه قال باب ما جاء في لزوم الجماعة حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا النضر بن إسماعيل أبو المغيرة عن محمد بن سوقة عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما قال خطبنا عمر رضي الله عنه بالجابية فقال يا أيها الناس إني قمت فيكم كمقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا فقال أوصيكم بأصحابي ثم الذين يلونهم ثم يفشو الكذب حتى يحلف الرجل ولا يستحلف ويشهد الشاهد ولا يستشهد ألا لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة من سرته حسنته وساءته سيئته فذلك المؤمن هذا حديث حسن صحيح حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا إبراهيم بن ميمون عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يد الله مع الجماعة وفي الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله لا يجمع أمتي أو قال أمة محمد على ضلاله ويد الله مع الجماعة ومن شذ إلى النار وقد روى عنه أبو داود الطيالسي وتفسير الجماعة عند أهل العلم هم أهل الفقه والعلم والحديث محترم بھائیو دوستو بزرگوں اس امت کا پہلا طبقہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا ہے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین وہ جماعت ہے جن کو اللہ جل شانہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہنے کے لیے چن لیا تھا صحابہ نے قرآن کریم کو اترتے ہوئے دیکھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی اترتی تھی تو کس موقع پر کون سی آیت نازل ہو رہی ہے اس کے نازل ہونے کا کیا واقعہ پیش آیا تھا کن حالات میں وہ آیتیں اتر رہی ہے ان چیزوں کے آنکھوں دیکھے گواہ اور ان چیزوں سے سب سے زیادہ واقف وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کریم میں اترنے والی آیتوں کو عملی طور پر پریکٹیکل کر کے امت کے سامنے جو رکھا ہے اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے جس نے وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ہیں اسی لیے صحابہ کو معیار بنایا گیا ہے دین کا اور حق کا کہ صحابہ نبی کی ذات کے بعد امت میں یہ وہ طبقہ ہے جو معیار ہے حق کا کہ ان کو دیکھ کر حق کو پہچانا جا سکتا ہے قرآن اور حدیث کی صحیح تشریح اور صحیح تفسیر سمجھنی ہے تو انہیں دیکھ کر سمجھی جا سکتی اس لیے کہ یہ لوگ تو قرآن و حدیث کے اپنے سامنے دیکھنے والے تھے لائیو ہونے والا تھا ان کے سامنے اس لیے یہ صحابہ معیار حق ہے حق کسی بھی چیز میں حق پہچاننا ہے کسی بھی چیز میں آپ کو صحیح چیز پر پہنچنا ہے تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کی زندگیاں دیکھنی پڑے گی دیکھیے قرآن کریم ہدایت کے لیے نازل ہونے والی کتاب ہے
और उसमें बहुत सारी आयतें तो इतनी आसान है कि तर्जमा देखकर आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या कहा गया है। जैसे ये आयत है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम कि अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला दीजिए, तर्जमा देखकर समझ में आ जाने वाली बात है। लेकिन बहुत सारी आयत वो है जो सिर्फ तर्जमे से समझ में नहीं आ सकती, जब तक कि इस आयत की हकीकत पूरे तौर पर बताना। इसीलिए कहा जाता है कि कुरान करीम को सही तौर पर ठीक ठीक समझना है तो उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी समझनी पड़ेगी। इसलिए कि आप अलैहिस्सलाम की जो हदीसें हैं और आपकी जिंदगी है वो कुरान करीम की अमली तफसीर है। इसी तरीके से अगर हदीसों को सही तौर पर समझना है, ये हदीस है तिर्मिज़ी शरीफ की, ये किताब है, ये इन हदीसों को सही तौर पर समझना है तो उसके लिए सहाबा की जिंदगियों को देखना जरूरी है। सहाबा की जिंदगी को साइड पर करके हदीस समझने जाएंगे तो गलती होगी और सही रास्ते पर जाने के बजाय रास्ता घूम जाएगा और आदमी गुमराही की तरफ चला जाएगा। इसीलिए सहाबा की जमात के साथ अपने आप को चिमटाए रखना, अपना जो ये इल्मी सिलसिला है, अपना ये जो दीन का सिलसिला है, इसको सहाबा के साथ जोड़े रखना ये जरूरी है। इसीलिए आप देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन कि तुम पर जरूरी है मेरी सुन्नतों पर चलना और खुलफाए राशिदीन जो हिदायत याफ्ता लोग हैं इनकी सुन्नतों पर चलना भी जरूरी है। ऐसा क्यों कहा गया? इसलिए कि कुरान और हदीस को सही तौर पर समझकर कौन से मौके पर क्या बात कुरान हदीस में से निकाल कर कही जाएगी ये खुलफाए राशिदीन बतलाएंगे जिन्होंने अपनी पूरी पूरी जिंदगियां अपनी जवानी के दिन रात, जबकि वो गोल्डन टाइम होता है किसी भी आदमी की जिंदगी का, वो टाइम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लगाया है। इन्होंने कुरान और हदीस को सही तौर पर समझा है, इसलिए फरमाया कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन कि मेरी सुन्नतों को भी अपनाओ और इन खुलफाए राशिदीन के तरीकों को भी अपनाओ। तो अपने आप को सहाबा की जमात के साथ चिमटाए रखना ये जरूरी है। जो आदमी सहाबा के दौर से चली आने वाली ये जमात है जो अल्लाह के रसूल की सुन्नतों पर और सहाबा की जमात के साथ चिमटी हुई है, इसलिए उनको कहते हैं अहलुस सुन्नती वल जमा कि अल्लाह के रसूल की सुन्नत वाले लोग और सहाबा की जमात के साथ जुड़े हुए लोग, अहलुस सुन्नती वल जमा। जो इसके साथ जुड़े रहेंगे वो हक की चैन के साथ जुड़े रहेंगे और इसी तरीके से हक पर चलते चलते एक दिन इनके पीछे रोजे कयामत इनके पीछे पीछे चलते चलते जन्नत तक पहुंच जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अस्हाबिकन नुजूम बिअयहिम इख्तदैतुम इख्तदैतुम ये मेरे सहाबा है सितारों के मानिंद है, जैसे सितारों को देखकर रास्ते पहचाने जाते थे, सितारों आज भी पहचाने जाते हैं। आज हम ऐसा समझते हैं कि गूगल मैप आ गया है ना, तो अब रास्ते के लिए सितारों की जरूरत नहीं पड़ती। आज के दौर में भी जो देहात के इलाके रेगिस्तान के इलाकों में होते हैं, बहुत सारे मुल्क ऐसे हैं कि जिसमें बहुत सारा रेगिस्तान फैला हुआ है और देहाती इलाके हैं जहाँ दुनिया की तरक्की और टेक्नोलॉजी पहुंची हुई नहीं है, सितारों से रास्ते देखते हैं, सितारों से पहचान कर पहुंच जाते हैं। तो जैसे सितारों से रास्ते तलाश किए जाते हैं, ये मेरे सहाबा सितारों की तरह से हैं, इनमें से किसी के भी रास्ते को तुम पकड़ लोगे हिदायत पर पहुंच जाओगे। तो ये सहाबा की जमात के साथ जुड़े रहना कितना जरूरी है इस हदीस में वो बतलाया गया है। इस हदीस को रिवायत करते हैं हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा, अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हुमा हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं और ये नौजवान सहाबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से इनको बड़ा शौक था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात तलाश करके अपनी जिंदगी में फौरन अमल में ले आने का शौक, बहुत ही ज्यादा इत्तिबाए सुन्नत का शौक रखने वाले सहाबी जवानी के आलम में। तो ये अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु यानी अपने वालिद साहब के मुताल्लिक कहते हैं हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने जाबिया
मकाम पर हमको बयान दिया, खुतबा दिया। जाविया मुल्क शाम का एक शहर है, दमिश्क, जो दमस्कस जिसको आज कहते हैं, दमिश्क मुल्क शाम का मशहूर शहर, उससे कोई 80-90 किलोमीटर या 100 किलोमीटर के आसपास करीब में एक दूसरा शहर है जाविया जिसको कहते हैं। पुराने जमाने से, सहाबा के जमाने से ये मिलिट्री का हेडक्वार्टर कहा जाता था और अभी भी, और आने वाले जमाने में जबकि सैयदना हजरत मेहदी रजी अल्लाह अनहु आने वाले हैं, उस वक़्त भी मुसलमानों का हेडक्वार्टर जाविया के पास वो एक गोता करके एक मकाम है, छोटा सा एक शहर है, वो रहने वाला है मुसलमानों का हेडक्वार्टर। खैर, तो ये उस जमाने में भी सैयदना हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु के जमाने में भी जाविया जो है वो मुसलमानों की जो मिलिट्री थी और जो मुसलमानों का लश्कर था उसका हेडक्वार्टर कहा जाता था मुल्के शाम। तो जाबिया में हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु गए। हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु उस वक्त खलीफा थे, अमीरुल मोमिनीन थे। ये बात है सन हिजरी 17 की। सन हिजरी 17 में हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु अमीरुल मोमिनीन और बादशाह थे और कैपिटल था मुसलमानों का मदीना मुनव्वरा। तो बादशाह तो कैपिटल में ही रहेंगे, लेकिन सन हिजरी 17 में हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु मुल्क शाम गए थे। तफसील वाकया है मुल्क शाम जाने में, फिर रास्ते में क्या क्या वाकयात पेश आए, वहाँ गए तो वहाँ के क्रिश्चियन लोगों के साथ कैसे मुलाकातें हुई, तफसीली बातें हैं। उसमें से एक बात यह है कि हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु, जैसे बादशाह जाता है तो बादशाह के सारा शेड्यूल तय होता है प्रोटोकॉल के साथ, हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु का उस दिन जाना हुआ जाबिया में, जहाँ के इस्लामी लश्कर और इस्लामिक मिलिट्री का हेडक्वार्टर था। तो वो सारे सिपाही और मुसलमान मुजाहिदीन और उनका लश्कर सामने मौजूद था, इनके सामने हजरत उमर रजी अल्लाह अनहु ने बयान किया। क्या बयान किया? या अय्युहन नास इन्नी कुंतु फीकुम कमकाम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फीना, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम हमारे दरमियान में खड़े होकर हमें कुछ बातें इरशाद फरमाते थे, ऐसे आग में खड़े होकर चंद बातें कहना चाहता हूँ। यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी निस्बत की, ताकि लोग भी मुतवज्जे हो जाए और मेरा ये अमल भी सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम के ताबे हो जाए। इसलिए इस तरह से फरमाया। फिर क्या फरमाया? फकाल, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम में फरमाते थे उसीकुम बि असहाबी, कि मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ मेरे सहाबा के मुतालिक, कि मेरे सहाबा के मुतालिक तुम सही ख्याल रखना और उनके साथ जुड़े रहना, मैं इसकी वसीयत करता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा फरमाते थे। हजरत उमर ने हुजूर की वो बात कोट की इस्लामी लश्कर के सामने, जिसके अंदर सहाबा के अलावा ताबईन लोग भी जुड़े हुए थे, उनके सामने कोट किया। क्या? उसीकुम बि असहाबी, कि मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ मेरे सहाबा के मुतालिक। फिर सुम्मल्लज़ीन यलूनहुम, और फिर मैं वसीयत करता हूँ तुम्हें उन लोगों के मुतालिक जो सहाबा के बाद आने वाले हैं, सहाबा से जुड़े हुए हैं, सहाबा से लगे हुए हैं। वो कौन है? ताबईन है। सहाबी किसको कहते हैं? जिस शख्स ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम को ईमान की हालत में अपनी आंखों से देखा हो, उसको सहाबी कहते हैं। एक आदमी ऐसा कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था लेकिन ईमान वाला नहीं था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा गए उसके बाद ईमान लाया, उसको सहाबी नहीं कह सकते। सहाबी उसको कहते हैं जिसने वो खुद ईमान की हालत में हो, उस हालत में उसने अपनी आंखों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की, उसको सहाबी कहते हैं। खैर, उनका बड़ा मकाम है जो सहाबा होते हैं। और फिर बाद में आने वाले लोगों में कोई ऐसा आदमी जिसने किसी सहाबी या रसूल की ज़ियारत की हो, किसी सहाबी या रसूल को ईमान की हालत में अपनी आंखों से देखा हो, उनको ताबाई कहते हैं। और जिन लोगों ने ताबाई को देखा है उनको तबे ताबई कहते हैं। तो इस हदीस पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को वसीयत फरमाते हैं कि मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि मेरे सहाबा का ख्याल रखना, यानी उनको बुरा भला मत कहना, उनके साथ जुड़े रहना, उनके साथ जुड़े रहना। फिर वो लोग जो सहाबा से जुड़े हुए हैं यानी ताबई, इनके मुतालिक भी मैं वसीयत करता हूँ कि इनका ख्याल रखना, उनसे जुड़े रहना। सुम्मल्लज़ीन यलूनहुम, फिर वो लोग जो ताबईन के साथ जुड़े हुए हैं
सबे ताबाई जिसको हम कहते हैं, उनका भी ख्याल करना, उनको बुरा भला मत कहना और उनके साथ जुड़ जाना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को हिदायत पर रहने का और फितनों से बचने का एक नुस्खा बतला रहे। फिर क्या फरमाते, सुम्मा यफशुल किज़्ब, उसके बाद झूठ फैल जाएगा, उसके बाद झूठ फैल जाएगा। तबे ताबईन के दौर के बाद की बात कही जा रही है, तबे ताबईन के दौर के बाद की बात कही जा रही है कि फिर झूठ फैलना शुरू हो जाएगा। तो उस बात को तो आज 1200 साल होने आए ना, तबे ताबईन के दौर को 1200 साल होने आए, झूठ का कहां तक मामला पहुंच गया होगा। हर जगह झूठ फैल जाएगा। फिर क्या होगा, हत्ता यहलिफ الرجل ولا يستحلف, झूठ का यह हाल हो जाएगा कि आदमी को कसम नहीं दिलाई जाएंगी फिर भी खुद ब खुद झूठी कसमें खाना शुरू कर देगा। एक तो आदमी को कसम दिलाए, भाई इस बात पे तुम कसम खाओ, कहां से कहते हो तुम ये बात, कोई मजबूर करे कसम खाने पर तो वो कसम खाए, उसको भी सच्ची कसम ही खाना है, झूठी कसम तो खाना ही नहीं है। लेकिन ये तो कोई कहता भी नहीं है, सामने से अस खुद कसम खा रहा है और वो भी झूठी खा रहा है, यहां तक मामला पहुंच जाएगा। फिर वयशहदु शाहिदु वला युस्तशहद, सामने से आदमी गवाही देने के लिए चला जाएगा हालांकि कोई गवाही मांग नहीं रहा है, सामने से गवाही दे रहा है और वो भी झूठी दे रहा है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि झूठ फैल जाएगा और फैलते फैलते यहां तक पहुंचेगा कि आदमी सामने से झूठी कसमें खाएगा और सामने से आदमी झूठी गवाहियां देगा। तो क्या इस दौर को हम नहीं देख रहे अपने सामने, हम अपने सामने नहीं देख रहे, गवाह खरीदे नहीं जा रहे, झूठी गवाही देने के लिए पैसे देकर खरीदे नहीं जा रहे, झूठी कसमें खाने वाले लोग नहीं बढ़ रहे, सिर्फ अपनी चीज बेचने के लिए जिसमें 10% 15% 32% मुनाफा है, इसको बेचने के लिए आदमी झूठी कसमें खा रहा है, झूठी कसमें। अल्लाह अल्लाह। और फिर झूठी कसमों का हाल ये यहां तक पहुंचा हुआ है, अब देखें कि कहां कहां किन किन दर्जों में मेडिकल के सर्टिफिकेट जो गलत बनाए जा रहा है, गलत मेडिकल के सर्टिफिकेट, छुट्टी लेने के लिए सरकारी जॉब है वहां छुट्टी लेने के लिए, फिर इसी के साथ साथ फिर ये स्कॉलरशिप हासिल करने के लिए सरकारी जो सहाय मिल रही है, सरकारी मुख्तलिफ किस्म के सहाय हासिल करने के लिए झूठी कसमें और झूठी गवाहियां, उसके जो फॉरम होते हैं फॉरम के साथ ये चीजें भी मिली हुई होती है कि हूँ धर्म ना सौगंध खाई ने कहू छू कि मारी अने मारा आखा खानदान ने वार्षिक आवक 67,000 रुपया छे, और उसके साथ फिर आदमी कहता है हमें दे दो, और मिलता कितना है, थोड़ा सा, और थोड़े से के लिए आदमी झूठी कसम और झूठी गवाही बेधड़क दे रहा है आदमी चंद पैसों के फायदे के लिए। कभी किसी जगह तो फॉर्म में ये बात भी शामिल होती है कि आपने किसी और जगह स्कॉलरशिप के लिए एप्लीकेशन की हुई है कि नहीं की हुई, कसम खाकर कहो तो कसम खाकर कहता है कि मैंने किसी और जगह एप्लीकेशन स्कॉलरशिप की नहीं की हुई है। हालांकि आप देखो तो 10 संस्थाएं अगर स्कॉलरशिप देती हैं तो उसने 12 जगह एप्लीकेशन की हुई होगी, ये हाल है। यानी अपने बच्चों की पढ़ाई, अपने बच्चों की तालीम और तरबियत, ये तो अपनी जिम्मेदारी है ना, उसके पीछे अगर पैसा लग रहा है तो उसमें कौन सा गलत पैसा लग रहा है, सही पैसा लग रहा है, इस पर तो सवाब मिलने वाला है। लेकिन आदमी ये चाहता है कि अपने बच्चों की तालीम और तरबियत जो पैसा लगाने की सही जगह है वहां तो इस तरह से झूठ बोलकर और झूठी गवाहियां देकर गलत पैसे लाके लगाएंगे, और जो पैसा खुद कमाया हुआ बचाया हुआ है वो गुनाहों में और अय्याशियों में और उसी पैसों के जरिए से अपने बेटों को खराब करने के लिए वो मोबाइल और वो सारी चीजें लाकर देंगे जिसकी वजह से बच्चे खराब हो जाते हैं। यानी तालीम और तरबियत गलत पैसों से दिलाने की ताकि उसका जरा भी असर उस पर होना, यहाँ तक मामला पहुंचा हुआ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था हत्ता यफशुल किज़्ब, कि यहाँ तक कि झूठ फैल जाएगा, फिर क्या हाल होगा कि आदमी झूठी गवाहियां देगा हालांकि उससे कोई गवाही मांग नहीं रहा, झूठी कसमें खाएगा हालांकि उसके पास कसम ली भी नहीं जा रही है, सामने से जाकर झूठी कसमें खा रहा है। फिर आपने ये भी फरमाया अला
لا يخلون رجل بامرأة الا كان ثالثهما الشيطان. کہ دیکھو جہاں کہیں بھی آپ نے فرمایا کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہائی میں اکیلا نہ رہے, جہاں کہیں بھی کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ نامحرم عورت کے ساتھ تنہائی میں اکیلا رہتا ہے وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے. ایسا نہ سمجھے کہ ایک عورت ہے اور ایک مرد ہے وہ اپنے کام سے کوئی باتیں کر, وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے اور شیطان دونوں میں آگ لگانے کی پوری کوشش کرتا ہے, پوری کوشش. اس لیے جہاں کہیں بھی ایسے موقع آ رہے کہ نامحرم کے ساتھ ملنا پڑ رہا ہے تو وہاں عورت کو اکیلے نہ ہونے دینا, کیونکہ عورت کسی مرد نامحرم مرد کے ساتھ اکیلے عام طور سے سفر میں ایسے ہی بھیج دیا جاتا ہے عورتوں کو کہ ٹھیک ہے چلے جانا تم کسی اور عورت کے ساتھ چلے جانا. اب سارے نامحرم بیٹھے ہوئے گاڑیوں کے اندر بسوں کے اندر ان کے ساتھ جا رہی ہے عورتیں, تیسرا وہاں شیطان ہوتا ہے اور شیطان تو چاہتا ہی یہی ہے. کتابوں میں یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ شیطان نے, اور یہ کوئی حدیث میں نہیں آیا, بزرگوں کے مکاشفات میں کہہ سکتے ہیں اور بزرگوں کے تجربات اور الہامات میں سے کہہ سکتے ہیں کہ اگر جنید بغدادی اور رابعہ بصریہ جیسے لوگ بھی تنہائی میں اکیلا بیٹھے نامحرم ہے تو میں ان دونوں کے درمیان میں بھی آگ لگا سکتا ہوں. اس کی تو کوشش ہی یہی ہے, تو پھر کیا حال ہوگا. اس لیے فرمایا, اور یہاں سے پھر فتنے کا ابتدا ہوتی ہے. نامحرم مرد نامحرم عورت تنہائی میں اکیلے مل رہے ہیں, وہاں سے فتنے کی ابتدا ہوتی ہے. ایسی فتنے کی ابتدا کہ جو خاندان تباہ کر کے رکھ دیتی ہے, خاندان کے خاندان تباہ ہو جاتے ہیں, آدمی کا پورا پورا ذہنی سکون برباد ہو جاتا ہے, اس کی توجہ اس کی ساری سوچ پورے دن اسی میں رہتی ہے. پھر نہ وہ عبادت کے قابل رہتا ہے نہ وہ کاروبار کے قابل رہتا ہے, دن رات اس کے اسی کے اندر لگ جاتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ کوئی مرد کسی عورت کے ساتھ تنہائی میں اکیلا نہ ہو, اس لیے کہ وہاں تیسرا شیطان ہوتا ہے. پھر آگے فرمایا, علیکم بالجماعہ, دیکھنا تم صحابہ کی جماعت کے ساتھ جڑے رہنا, مل کر رہنا. وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةَ, آپس میں ٹوٹ مت جانا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو یہ وصیتیں فرما رہے ہیں کہ ٹوٹ مت جانا آپس میں, بٹ مت جانا کہ ہم تو یہ الگ لوگ ہیں یہ الگ لوگ ہیں یہ الگ لوگ, اس طرح سے بٹ مت جانا, مل کر رہنا. اور ملنے کے لیے جیسے شروع میں بتلایا نا, ساری امت کو ایک جگہ اکٹھا ہونے کے لیے کون سا معیار حق کون ہے, صحابہ ہے. صحابہ کی زندگی کے ساتھ پوری امت جڑ جائے گی تو جڑی رہے گی, ورنہ اگر آپ صحابہ کو معیار حق نہیں بنائیں گے تو پھر کیا ہوگا. ایک طرف ایک آدمی کھڑا ہوگا کہ بھائی میں صحیح ہوں تم میرے ساتھ جڑ جاؤ, پھر ان میں سے ہی کوئی ایک دوسرا وہاں سے نکل کر آئے گا دوسرے کونے میں کھڑا ہو جائے گا کہ میں صحیح ہوں میرے ساتھ آ جاؤ, پھر ایک تیسرے کونے میں کھڑا ہو جائے گا. اس طرح سے امت کٹتی اور بڑھتی چلی جائے گی اور ساری طاقت امت کی ختم ہو جائے گی. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ علیکم بالجماعہ, یعنی صحابہ کی جماعت کے ساتھ جڑ جانا, وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةَ, اور ٹوٹنے اور کٹنے سے بچنا. جہاں کہیں بھی ایسا موقع ہے شیطان یہ ڈالے دل میں ڈالے گا, بہت ہو رہا ہے آپ دیکھ لیجئے, ذرا کچھ آپس میں ایک مسجد کے ساتھیوں میں یا ایک کمیونٹی کے ساتھیوں میں یا ایک محلے کے ساتھیوں میں ایک شہر کے ساتھیوں میں ذرا کچھ انبن ہوئی, ایک نے اپنا الگ سے ایک ڈیڑھ اینٹ کی مسجد جیسے بنا لی, وہ الگ ہو گیا, 10-12 لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑ لیا. اب وہ ہے کہ پورے دن اس کی کمپٹیشن میں لگا ہوا ہے, یہ کہ اس کے کمپٹیشن میں لگے ہوئے, یعنی امت کا اور اللہ کے قرب کا کام نہیں ہو رہا ہے, ٹوٹنے کے کام ہو رہا ہے. اس لیے فرمایا کہ جب ایسا موقع آ جائے برداشت کر لینا لیکن ٹوٹنا نہیں, امت ٹوٹ جائے اس سے بڑھ کر اور برا کام کوئی نہیں ہوگا. اس لیے کہ امت ٹوٹ جائے گی تو پھر شیطان جو ہے ہر ایک کو ایک ایک کر کے کھا جائے گا. جب تک امت جڑی ہوئی ہے, امت جڑی ہوئی ہے تو شیطان کی ہمت نہیں ہوگی. اس لیے فرمایا, وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةَ, کہ ٹوٹنے اور کٹنے سے بچنا. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ مَعَ الْوَاحِدِ وَهُوَ مِنَ الْإِثْنَيْنِ أَبْعَدُ, کہ ایک آدمی اکیلا ہوتا ہے شیطان اس کے ساتھ ہوتا ہے, جب دو آدمی ہوتے ہیں تو شیطان ڈرتا ہے کہ جب یہ دو ہو گئے. ایک اکیلے کو آدمی کو اچھک لینا, اس کو گمراہی کے راستے پر ڈال دینا شیطان کے لیے آسان ہے, دو ہے تو تھوڑا مشکل ہے, تین جمع ہو گئے اور مشکل, چار جمع ہو گئے اور مشکل, یہاں تک کہ پوری امت جڑ گئی, پورا علاقہ ایک بات پر جڑ گیا, شیطان کی ہمت نہیں ہوگی کہ ان لوگوں کے بیچ میں رکھنا ڈالے. تو ہم لوگ دل سے کٹے ہوئے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ, اس لیے شیطان جسے چاہتا ہے اچھک لیتا ہے, گمراہی کے راستے پر ڈال دیتا ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فإن الشیطان مع الواحد وهو من الاثنين ابعد، ایک آدمی کے ساتھ تو شیطان ہو جاتا ہے، دو ہوتے تو شیطان تھوڑا دور ہو جاتا ہے. من اراد بحبوحة الجنہ، جو آدمی چاہتا ہے کہ جنت کے درمیان میں اس کو محل مل جائے، جنت کے درمیان میں، پرائیویٹ لوکیشن آف دی سٹی نہیں کہتے، کسی جگہ کوئی بنگلوز بن رہے، کمپلیکس بن رہا ہے، پرائیویٹ لوکیشن آف دی سٹی، تو پرائیویٹ لوکیشن آف دی جنہ، جو آدمی چاہتا ہے کہ جنت کے اندر اس کو بیچو بیچ اور سب سے پک پوائنٹ پر اس کو محل لینا ہے، تو اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ فلیلزم الجماع، اس کو چاہیے کہ یہ صحابہ کی جماعت کے ساتھ جڑا رہے، کچھ بھی ہو جائے نہ کٹے، امت سے نہ کٹے، ایسی زبان استعمال نہ کرے جس کی وجہ سے امت کٹتی ہے، ایسی حرکتیں نہ کرے جس کی وجہ سے امت کٹتی ہے، لوگ ہمیں توڑنے کی کوشش کر رہے، لوگ ستا رہے تو برداشت کر جائے، لیکن ایسا کوئی کام نہ کرے جس کی وجہ سے امت کٹ جائے، پوری کمیونٹی کٹ جائے، سارے ساتھی ٹوٹ پھوٹ کر بکھر جائے، ایسی حرکت کبھی نہ کرنا، تو پھر جنت کے ٹائٹ لوکیشن کے اندر محل مل جائے گا. من سرت ہو حسنت ہو وساحت ہو سیاحت ہو فذلک المؤمن، جس آدمی کو اس کی نیکیاں خوش کرے اور گناہ غمگین کرے وہی آدمی ایمان والا ہے. اپنے ایمان کو چیک کرنے کی ایک کسوٹی بتلائی جا رہی ہے کہ میرے اندر ایمان کیسا ہے، نیکیاں ہو رہی ہے تو مجھے خوشی ہو رہی ہے، گناہ ہو رہا ہے تو مجھے غم ہو رہا ہے. یہ نہیں کہ گناہ کرنے میں مزہ آ رہا ہے، خوش ہو رہا ہے آدمی، اپنے تو بہت جلسے کے ساتھ جی رہے ہیں. جس آدمی کو گناہ کر کے فخر کرے گناہ پر، گناہ کر کے خوشیاں مل رہی ہے، اس کا ایمان کمزور ہے. بھول سے گناہ ہو گیا تو بھی آدمی غمگین ہو جائے گا یار مجھ سے کیا ہو گیا، نیکیاں ہو رہی ہے تو آدمی اس پر خوش ہو، نیکی پر غمگین نہ ہو. کبھی آدمی ایسی حماقت اور بیوقوفی کر جاتا ہے کہ بیٹا اس کا جوان بیٹا ہے، مسجد کی طرف بڑھنے لگ گیا، خوب نمازیں پڑھ رہا ہے اور خوب گناہوں سے بچنے کی کوشش کر رہا ہے، تو آدمی ایسا سمجھتا ہے کہ اپنا بیٹا گیا، اب یہ میرے پیسے کمانے کے کام کا نہیں رہے گا، ایسا سوچنے لگ جاتا ہے. حالانکہ نیکیوں سے تو خوش ہونا چاہیے، یہ ایمان کی علامت ہے. نیکیاں خوش کرے اور برائیاں اور گناہ تمہیں غمگین کر دے تو اس کا مطلب یہ کہ تم ایمان والے ہو. پھر آگے کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، ید اللہ مع الجماعہ، کہ اللہ کی مدد جماعت کے ساتھ ہوتی ہے. جب سارے لوگ مل کر کوئی کام کرتے ہیں نا، کوئی بھی کام ہو، دنیا کا کام ہو یا دین کا کام ہو، کوئی بھی کام سارے لوگ مل کر کریں گے، اللہ کی مدد ان کے ساتھ شامل حال ہو جائے گی. اور جہاں آدمی کٹے ٹوٹے، دل پھٹنے شروع ہو گئے، اللہ کی مدد وہاں سے ہٹ جاتی ہے. پھر آگے ایک اور حدیث میں فرمایا، ان اللہ لا یجمع امتی، یا فرمایا ان اللہ لا یجمع امت محمد علی ضلالتی، کہ اللہ جل شانہ میری امت کو گمراہی پر جمع نہیں کریں گے، ایسا کبھی نہیں ہوگا کہ پوری کی پوری امت گمراہ ہو جائے. امت کا زیادہ تر طبقہ صحیح بات پر ہوگا، امت کا زیادہ تر طبقہ صحیح بات پر ہوگا، جس کو کہتے ہیں سواد اعظم اس کو کہتے ہیں یہ دین کے لینگویج میں، کہ امت کا زیادہ تر طبقہ صحیح بات پر ہوگا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دعائیں بھی ہے اور آپ کے ارشادات ہے کہ اللہ میری امت کو ایک ساتھ گمراہی پر جمع نہیں کریں گے، یہ سب کے سب گمراہ ہو جائے اور چند لوگ ایسا کہے گا ہم اکیلے حق پر ہیں، ہم ہی صحیح دین پر ہیں، باقی ساری امت گمراہ ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ کہنے والے ہی غلط ہوں گے. زیادہ تر طبقہ امت کا صحیح بات پر جمع رہے گا، چند لوگ ہوں گے جو گمراہیوں کے راستے پکڑے ہوئے ہوں گے. تو فرمایا ان اللہ لا یجمع امتی علی ضلالت، کہ اللہ میرے امت کو گمراہی پر جمع نہیں کرے گا. ومن شذ، جو آدمی امت سے کٹ کر الگ ہو جائے، جو آدمی صحابہ کی جماعت سے اور سنت اہل سنت کی جماعت سے جو آدمی کٹ جائے، الگ ہو جائے، ومن شذ شذ الی النار، جو کٹا جماعت سے، جو امت سے کٹا، اس نے اپنا راستہ جہنم کی طرف بنا لیا، شذ الی النار، جہنم کی طرف راستہ بنا لیا. دکھنے میں تو بڑا اچھا دکھے گا، وہ آدمی ایسا کہے گا یہ سارے لوگ مل کر یہ کرتے اور وہ کرتے، اس سے تو اچھا چلو میں کٹتا ہوں، میں اکیلا اپنے اعتبار سے خوب عبادتیں کروں گا، میں اکیلا اپنے اعتبار سے یہ نیک کام کروں گا، وہ کروں گا، مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میں اکیلا سب کچھ کر سکتا ہوں. جو اس طرح سے آدمی امت سے کٹتا ہے، وہ چاہے دکھنے میں اچھا کام کر رہا ہے
लेकिन वो जहन्नम का रास्ता पकड़े हुए है। चंद दिन तक वो अच्छा काम करेगा, धीरे धीरे शैतान उसे और पट्टियां बढ़ाएगा और पट्टियां बढ़ाएगा, यहाँ तक के चंद सालों में तो देखो उसका हाल पूरा गुमराही के रास्ते पर पहुंच गया होगा। इसलिए फरमाया कि उम्मत से न कटना, जो मेरी उम्मत से कट गया उसने जहन्नम का रास्ता पकड़ लिया। तो ये तो ये हदीस है, अगर फितनों से बचना है ना तो सहाबा वाली जो जमात है, सहाबा को जो मेयार हक बनाया है उसके साथ लगे रहना जरूरी है। जिसने अपने आप को उससे कटा वो फितनों का शिकार होगा, और ऐसा फितनों का शिकार होगा कि बहुत खतरनाक। आगे की जो हदीस है उसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए जो दुआएं मांगी थी, खास तौर से तीन दुआओं का जिक्र आता है कि तीन दुआएं मांगी थी, उसमें से दो के मुतालिक तो अल्लाह ने फरमा दिया मैंने कबूल कर ली, तीसरे के मुतालिक फरमाया कि नहीं ये कबूल नहीं करेंगे। तो ऐसी वो तीन दुआएं, और इन तीन दुआओं का असर क्या है उम्मत के अंदर हम देख सकते हैं, अल्लाह ने चाहे इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में बयान करेंगे। आज के लिए एक सवाल है, सवाल ये है कि सदका फितर कितना होता है? सदका फितर देना होता है ना रमजान में, रमजान के आखिर में जो ईद उल फितर का दिन होता है ना, ईद उल फितर का दिन की सुबह हुई तो अपने घर में जितने लोग हैं हर एक के बदले में एक एक सदका फितर वाजिब हो जाता है देना, वाजिब होता है, नहीं बच्चों का भी और बड़ों का भी सबका, माथाडिथ जिसको गुजराती में कहते हैं ना। ईद उल फितर के दिन सुबह हुई जिस घर में, उस घर में हर एक के ऊपर सदका फितर वाजिब हो जाता है। ठीक है, वाजिब तो ईद उल फितर के दिन होता है, लेकिन अगर आप एडवांस में निकालना चाहे रमजान के आखिर में तो भी निकाल सकते हैं। इसलिए कि सदका फितर का मकसद दो चीजें हैं, सदका फितर क्यों लगाया है अल्लाह ताला शानहू ने क्यों वाजिब किया है सदका फितर, दो वजह इसकी मिलती है किताबों में। पहली वजह तो ये है कि रमजान भर में जो कमी कोताही रह गई हमसे रोजों में, तरावी में और दूसरे अमाल में जो कमी कोताही रह गई है, सदका फितर के जरिए से अल्लाह वो कमी को पूरा करते हैं। और दूसरी वजह यह बतलाई कि ईद उल फितर का खुशी का दिन है, उस खुशी के दिन में गरीब लोग भी आपकी खुशी के अंदर शामिल हो जाए, इसने सदका फितर अमीर लोगों पर वाजिब किया ताकि वो गरीबों को दे दे, तो इसकी वजह से गरीब लोग भी ईद की खुशी में शामिल हो सके। ये दो वजह है सदका फितर की। तो इसलिए अगर एडवांस में देना चाहे तो भी दे सकते, इतनी तो गुंजाइश है, लेकिन दे कितना, सवाल तो ये है कि सदका फितर कितना होता है। आम तौर से हम देखते हैं सदका फितर के मुतालिक एक गलतफहमी पाई जाती है, गलतफहमी सदका, आप देखना रमजान का आखिरी अशरा हुआ देखना आप सदका फितर कितना, कभी तो मस्जिद वाले मस्जिद के बोर्ड पर भी लिख देते 35 रुपया सदका फितर, 40 रुपया सदका फितर, कभी देखा होगा ना आप लोगों ने, कभी व्हाट्सएप के मैसेज पर आना शुरू हो जाएगा 40 रुपया सदका फितर। देखो सदका फितर की पूरी बात समझनी चाहिए और जिसको भी कहे पूरी बात कहनी चाहिए, जहाँ अधूरी बात लिखी हुई है आप उन लोगों को कहिए कि पूरी बात समझाओ उम्मत को। पूरी बात यह है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है इसकी, जिसका खुलासा यह है कि सदका फितर होता है एक सा खजूर या एक सा किशमिश से। एक सा उस जमाने का वजन था, आज के वजन के हिसाब से उसको बनाते हैं तो बनता है कोई 3.25 किलो से ऊपर बनता है उसका वजन, 3.25 किलो से ऊपर, इसलिए हम एहतियात के साथ कह देते हैं 3.5 किलो, 3.5 किलो। तो 3.5 किलो खजूर या 3.5 किलो किशमिश यानी सूखी द्राक्ष, ये होता है सदका फितर। और अगर किसी के पास इतनी गुंजाइश नहीं है तो उसके लिए दोनों चीजों में कमी कर दी गई, एक तो वजन 3.5 किलो था एक सा, उसको आधा कर दिया गया भाई निस्फ सा, और दूसरे नंबर खजूर और किशमिश थी जो क्वालिटी ऊंची है उसमें से आधा करके गेहूं या जौ कर दिया जिसके पास गुंजाइश नहीं उसके लिए। तो सदका फितर आला किस्म का यह हुआ कि 3.5 किलो खजूर या 3.5 किलो सूखी द्राक्ष या उसकी कीमत दे, या एक फिर अदना किस्म का सदका फितर यह हुआ कि 2.25 किलो गेहूं या जौ की जौ या उसकी कीमत दे, यह हुआ सदका फितर। अब आप देखें सदका फितर का मकसद हम समझ चुके पहले कि सदका फितर का मकसद है कि गरीब लोगों को भी ईद में शामिल करना, ये मकसद है सदका फितर का। अब मेरा घर है और मेरे साथ मेरी बीवी और 3 बच्चे, कुल मिलाकर 5 लोग हैं हम लोग,
अब हम सबका शिकर अदा करते हैं 2.25 किलो गेहूं की कीमत के जरिए से 35 रुपए 40 रुपए, है ना। तो मेरे फैमिली का सदका फितर 5 बनते हैं, 40 रुपए के हिसाब से 200 रुपए बन गए। अब मैं गरीब को बुलाकर देता हूँ, ये मेरी पूरी फैमिली का सदका फितर है, तुम ले लो ईद की खुशियां मनाना। अब 200 रुपए में क्या खुशी मनाएगा आदमी, उसके बच्चे के एक जूते नहीं आएंगे, उसके बच्चे के एक जोड़ कपड़े नहीं आ सकते उसमें से। ईद के दिन वो गोश्त लाके नहीं खा सकता, 200 रुपए में क्या खाएगा। उसके बजाय सदका फितर हम आला किस्म से अदा करें, जो 3.5 किलो खजूर के हिसाब से या 3.5 किलो किशमिश के हिसाब से, खजूर जो हम खाते हैं नॉर्मली, जो अभी इफ्तारी वगैरह में जो खजूर है आमतौर से कीमिया बहुत ज्यादा चल रही है, तो वो खजूर भी कोई किलो की बनती है 200-250 रुपए की। 3.5 किलो खजूर लगा लो, 700-800 रुपया एक सदका फितर बन जाता है। किशमिश में लगा लो 800-900 रुपये बन जाता है एक सदका फितर। अब मेरी फैमिली में 5 लोग हैं और मैं 800 के हिसाब से सदका फितर निकालता हूँ खजूर के हिसाब से, तो बन गया 4,000 रुपया बन गया ना। अब किसी गरीब को बुलाओ और उसको कहो कि भैया मेरी फैमिली का सदका फितर है, इससे तुम ईद की खुशियों में शामिल हो जाना। अरे वो होगा कि नहीं, 4,000 में उसकी ईद सही हो जाएगी। इसलिए सदका फितर के मकदार के मुतालिक जो गलत फहमी पाई जा रही है, आमतौर से तो सदका फितर तो गोया कि हम लोगों ने औरतों के हवाले कर दिया है, और औरतें क्या करती है, रमजान से पहले से ही गेहूँ बना के रख लेती है और जो भी आया उसको एक तबेली 2 किलो की भर के दे दिए गया, बस हो गया मामला खत्म। इनको समझाओ कि भाई तुम्हें गरीबों को गेहूँ देने तो दो, लेकिन सदका फितर तो इस तरीके से अदा होगा, सदका फितर इस तरीके से अदा होता है। तो ये सवाल था, उसके मुतालिक वजाहत हो गई। अल्लाह के और किसी का कोई सवाल है? जी गरीब आदमी मुस्तहिक है कोई आपके रिश्तेदार में, तो उसकी तहकीक आपको करके, चाहे वो मांगे ना मांगे, आपको सामने से जकात की रकम उनको देना है, और उनको कहना भी नहीं है कि जकात की रकम है, इनको ये कहकर भी आपकी हेल्प कर रहे हैं या कि आपके लिए हदिया है, ऐसा कहकर आप इनको दे सकते हैं कि आप अपनी जरूरत में इस्तेमाल कर ले। अगर मुस्तहिक है आपके करीबी रिश्तेदार में कोई, तो जकात पहले नंबर पर उनको दी जाए। जी बिल्कुल हो जाएगी, आपको बताएगा मुस्तहिक है तो बिल्कुल हो जाएगी जकात। सदका फितर भी वाजिब सदका होता है, इसलिए वो भी गरीब और मुस्तहिक आदमी को दिया जाएगा। मस्जिद के अंदर इस्तेमाल नहीं हो सकता, मस्जिद बनाने में, मस्जिद के अंदर पगार देने में, इसमें इस्तेमाल नहीं होता है। मदरसे में अगर जकात की रकम की तमलीक का निजाम है, तो सदका फितर की रकम भी उसके साथ तमलीक हो सकती है। लेकिन मेरा ये जाती ख्याल है, ऐसा मेरी जाती राय ऐसी है कि सदका फितर मदरसे में ना दिया जाए, इसलिए उसका खास पर्पस तो यही है कि ईद की खुशियों में लोगों को शामिल करना है। तो जो लोग आपके आसपास में आपके नज़र में हैं और वो लोग गरीब हैं और मुस्तहिक हैं, तो किसी तरीके से सदका फितर उनको पहुँचाया जाए ताकि वो ईद के दिन सुबह के अंदर खुशियों में शामिल हो जाए। जी देखो सदका फितर किसका किसका देना है। जी सदका फितर किसका देना है, सदका फितर अपने घर में जितने लोग हैं उनका देना है, जिसको माथाडेट कहते हैं, माथाडेट सड़क का सदका फितर। उसके अलावा हमारे मरहूम माँ बाप है, इनका सदका फितर देना होगा या नहीं, उसके मुतालिक है कि देना वाजिब तो नहीं है, कोई वाजिब नहीं है। लेकिन अगर कोई दे ही रहा है अपने माँ बाप को इसाले सवाब के लिए, तो जैसे और रकम देता है इसमें ये भी शामिल हो जाएगी। इसी तरीके से लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से भी सदका फितर निकालते हैं, जैसे बकरीद में कुर्बानी में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा करते हैं, ऐसे इस ख्याल से भाई मैं 500-1,000 रुपये निकाल रहा हूँ सदके के नाम से, इसका सवाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचे कर सकता है, बेशक कर सकता है। लेकिन कुरान करीम का सदका या और चीज़ों का सदका ये नहीं होता है। जी ठीक है, सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक।